Good afternoon, everybody. You all are welcome to the class. And so basically today's class would be the public policy class and the new unit that we are starting. So basically what public policy is, in a layman term, jo bhi government karti hai uske liye kuch policies banati hai aur wo public policy kehlai jati hai, theek hai. So there are two terms, public and policy, right? So one, we, by the term itself, it is clear that this is something which is in public domain. So when we say public domain, it means that what it is not private or NGO, third sector, rather it is being driven by or pushed by the government apparatus, right? And policies are basically plan which are seen into lot of government programs, plans, right? So do you know any public policy? Do you know any policy of the government? Any policy? Okay, let me give you a hint. So there was this COVID vaccination policy, right? Then there is education policy. Yes, Chiranjeevi Yojana, education policy, right? So policy are bigger umbrella under which you can have small programs, right? For an example, under farmers agriculture policy, we can have the MSP, we can have the FCI procurement system, right? And many more things, compensation to farmers or the farm laws. All these are part of the agriculture policy, the bigger one, right? So we have seen in recent times, one of the much of debated policy was new education policy, right? Okay, so this is the background of it. Let's start with the formal definitions or what the scholars have to say about public policy. So Thomas R. Dye has observed, public policy is whatever government chooses to do or not to do, right? So the government chooses to give grains through PDS shops to people, right? And also not give that grains to people who are well off. So it is a public policy of the government. Public policy is expression of the will of the state. So will of the state, what the state wants. So what the state wants, what the states want to do is reflected in its public policy programs. So we have public policy in education policy. We do have the free and compulsory education from 6 to 14 years for young Indians, right? Children's. But we do not have such institutional arrangement, compulsory institutional arrangement in the form of fundamental right as of now with 0 to 6 years old kids. We have some other kind of Anganwadi Kendra ke through, we do have, right? Okay. So whatever the form of government is, if it is monarchy, if it is the dictatorship, it is, if it is armed forces have taken over, or it is a democracy, there always exists public policies in one form or the other, and the nature of state ke saath wo badalti rehti hai, theek hai? So with the development and technically advancement, needs of people are changing. People are expecting more and more from the government. So earlier, the government or the state used to have a view of police state. What is a police state? Which is only concerned with law and order and maintaining the certain amount of revenue out of people. That is a police state, right? And what is a welfare state? Now we are in the age of welfare state. So welfare state takes care of the people and of larger population and from in all the aspects of their lives. So when I say welfare state, so there are a lot of programs that are being run for people, like Pradhan Mantri Awas Yojana, then Ayushman Bharat, right? Then PM Kisan Samman Nidhi,
We have PM Kisan program. So all these and many, many more, right? All the what is the reflection from this? That the state cares for its citizens and it has a lot of policies for their welfare. And welfare state is a big state. So welfare state would have more policies as compared to any other police state or authoritarian state or something like North Korea type of a country, right? They do not have much of the obligation towards their population, but that is very different in terms of a democratic state like India, right? So one of the key features of public policy is that it addresses the problems that are public. It means not market. It means public. It means common people. It means traffic. It means police. It means education. It means health. It means air quality. And it also means supply of water, electricity, all these things. Because larger, it is all about distribution of public goods also, right? So larger public interest is there. So basically, there has in when we study public administration, we have seen that public administration was, it came out in as a new discipline in last of the century, right? And it has its own journey where it went close to political science, then was snubbed by the political scientists, and then went to management and always have struggled to find its place. So basically, public policy can also be seen from that perspective, that public policy is more political than public administration. What that it means? It means public administration is, there is a dichotomy in political science and public administration, and public administration at times become too managerial focused. It is about effectiveness, efficiency, tools, management, how to do things in a better way, right? But public policy is more political. It means it also has deliberation, thinking, discussions, and the rule passage things into it, act into it, right? Okay. It is effort to apply political science to public affairs, but has concerns with process inside the field of public administration. ठीक है? तो अभी यहाँ पर political science क्या कर रही है? Public affairs में आने की कोशिश कर रही है, पर जो processes हैं वो public administration के use होते हैं public policy में, right? Okay. So then these are some of the attributes, features, right? Public policy के क्या features हो सकते हैं? It is made in response to some sort of problem that requires attention, right? So हमारे भारत देश में बहुत सारी तरीके की समस्याएं हैं. बेरोजगारी की एक समस्या है, और लोगों के पास घर नहीं है दूसरी समस्या है. बहुत सारे लोगों के पास खाने को अन्न नहीं है, ये एक समस्या है, ठीक है? और एजुकेशन भी नहीं है, ये भी समस्या है. तो आप देखेंगे इन सब चीजों के लिए क्या है, भारत सरकार की या राज्य सरकारों की क्या है पॉलिसीज हैं. सो अल्टीमेटली देयर इज सम प्रॉब्लम एंड दैट सम प्रॉब्लम हैज टू बी सॉल्वड. सो वी नीड व्हाट? वी नीड सम काइंड ऑफ डायरेक्शन फ्रॉम द गवर्नमेंट, एंड दैट डायरेक्शंस व्हेन टेक फॉर्म ऑफ इंस्टीट्यूशनल फॉर्म आर कॉल्ड पब्लिक पॉलिसीज, राइट? सो पॉलिसीज अल्टीमेटली गवर्नमेंट के द्वारा बनाई जाती है. अगर आइडिया गवर्नमेंट के बाहर से भी आए तब भी, या गवर्नमेंट के इंटरेक्शन से या नॉन गवर्नमेंटल एक्टर्स के भी इंटरेक्शन से आए, वो गवर्नमेंट के द्वारा ही बनाई जा सकती है. कोई और एजेंसी गवर्नमेंट के अलावा ये क्लेम नहीं कर सकती कि हमने सबके लिए पॉलिसी बना दी है, राइट? इट इज नॉट पॉसिबल, बिकॉज वो क्या है, लेजिटिमेट नहीं रहेगा. अगर कोई एनजीओ कहने लगे कि हमने पॉलिसी बना दी है कि पुलिसिंग और ट्रैफिक व्यवस्था ऐसी होगी, कोई मानेगा नहीं, क्योंकि एनजीओ के पास मोनोपोली ऑफ वायलेंस नहीं है, जो कि स्टेट के पास है. मतलब दंड को यूज करना, मतलब वॉयलेंस को यूज करना समाज में बैलेंस बनाने के लिए. करता है स्टेट यूज करता है वॉयलेंस को? बताओ कैसे करता है? कंट्रोलिंग रायट्स, टेररिस्ट को मारना, जेल में पकड़ के ले जाना लोगों को, ठीक है? और रायट्स अब होने लगते हैं या कोई लूट होने लगती है, देन फायरिंग एंड किलिंग ऑल्सो, राइट? एनकाउंटर ऑल्सो. अगर कहीं पर इंडिया के अंदर ही अगर कहीं पर रिवोल्ट होने लगे तो डेफिनेटली आर्म फोर्सेस विल गो. माओस्ट के अगेंस्ट हो रहा है जेएनके में, नॉर्थ ईस्ट में, वो वी नो दैट, राइट? ओके
ओके तो यहाँ पर ये देखना है कि गवर्नमेंट के पास जो आइडियाज हैं वो कहीं से आ सकते हैं, आउट ऑफ द गवर्नमेंट भी आइडियाज आ सकते हैं। तो कोई एनजीओ है, बढ़िया काम कर रहा है, उसने लेट अस सपोज, जैसे मैं एक एनजीओ जिन्होंने शुरू किया हीलिंग हिमालयाज, उनको मैं जानता हूँ। तो ही वेंट फ्रॉम हरियाणा एंड गॉट इट सेटअप डन इन शिमला एंड देन ही स्टार्टेड कलेक्टिंग द गार्बेज। और फिर उन्होंने क्या किया, हीलिंग हिमालय करके एक बनाई सोसाइटी और फिर उसके फंडिंग भी मिली। एंड तो अभी ये क्या है, आइडिया है कि हाउ कैन यू कनेक्ट पीपल टू क्लीनिंग द एरिया। देन देयर इज स्वच्छ भारत अभियान आल्सो, अगर स्वच्छ भारत अभियान में ऐसा कोई आइडिया आ जाता है तब भी स्वच्छ भारत अभियान कोई नहीं क्लेम कर सकता कि हम इतना बड़ा कोई चला लेगा। ठीक है, इसी तरह इंटरेक्शन ऑफ गवर्नमेंट एंड नॉन गवर्नमेंट एक्टर, कोई एनजीओ काम कर रहा है उसका कोई आइडिया है तो वो भी अल्टीमेटली डील करा जाएगा गवर्नमेंट की तरफ से ही। तो पॉलिसी बेसिकली इज इंटरप्रेटेड एंड इंप्लीमेंटेड बाय पब्लिक एंड प्राइवेट प्लेयर्स, ठीक है, हु हैव डिफरेंट इंटरप्रिटेशन ऑफ सॉल्यूशन प्रॉब्लम। अभी क्या है, अभी हम अगर ये माने कि भाई हम ट्रैफिक की व्यवस्था को माने या ट्रांसपोर्टेशन को माने, सो now the state has also seen that there have been phases where state has taken a retreat back, rolling back of the state. So abhi aapko pata hai ki highway hai, agar main highways ke liye policies ki baat karun ya sagarmala jaisi ek policy ki baat karun, theek hai, so wahan par aap dekhenge private sector ka bhi yogdan hai. You know, you must be knowing that there are many airports, even the airport of Delhi itself, right? Delhi International Airport was constructed by GMR, एक फर्म है GMR, ठीक है? और बड़े बड़े से हाईवेज हैं, वो प्राइवेट कंपनियां बनाती है ना, तो टोल कलेक्शन करती हैं। सो ऑब्वियसली प्राइवेट एंड पब्लिक सेक्टर बोथ ही क्या है, इंप्लीमेंट और इंटरप्रेट कर सकते हैं पॉलिसीज को, ठीक है? तो वो डिस्टिंक्शन भी दूर हो गया है कि केवल बनाई जा रही है बशर्ते गवर्नमेंट के द्वारा, बट ऐसा नहीं है कि लागू कराने में वी डू नॉट हैव प्राइवेट प्लेयर्स नाउ, right? Even in garbage collection and solid waste management, many of the municipalities have private players coming in, right? They bring their gaadi, subah ko jo kachra wali gaadi aati hai, they bring in that, they have theka hota hai, right? They get those thing by tendering process, hai na? So it is now the scope of private sector in solution is also there. So we have already talked about this, the government chooses to do or not choose to do. So types of public policy ki agar main baat karun, abhi aapko public policy sab samajh mein aa gaya, koi dikkat? Acha, aap apne state se koi policy jante hain, koi bhi? Healthcare or Bahamasha? Yes, I was expecting this कि आप बताओगे। तो भामाशाह वो सम हिस्टोरिकल फिगर ना, ठीक है, गुड। सो सब्सटैंडर्ड पब्लिक पॉलिसी कंसर्न विद जनरल वेलफेयर एंड डेवलपमेंट ऑफ द सोसाइटी, जैसे एजुकेशन से, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी से, इकोनॉमिक स्टेबलाइजेशन से, लॉ एंड ऑर्डर के इन्फोर्समेंट से, ठीक है? तो ये बड़ी एक क्या है, एक व्यू है, अम्ब्रेला व्यू है, और ये किसी एक पर्टिकुलर या प्रिविलेज सेक्शन को सोसाइटी के नहीं केटर कर रहा, ठीक है? और इसके अलावा डायरेक्टर प्रिंसिपल ऑफ स्टेट पॉलिसी है जैसे, ठीक है, तो उन सबको भी ये क्या करती है, केटर करती है कि जनरली कि लोगों की सुविधा के लिए जो चीजें करी जाती हैं, ठीक है? रेगुलेटरी पब्लिक पॉलिसी हो सकती है। रेगुलेटरी पब्लिक पॉलिसी का क्या मतलब है कि बेसिकली गवर्नमेंट सब काम अपने आप नहीं कर सकती, तो जब हम एक अंडरस्टैंडिंग बनाते हैं हाउ आर इकोनॉमिक थिंग्स हैव इवॉल्व्ड, हाउ आर कंट्री हैज प्रोग्रेस फ्रॉम बीइंग अ कंपनी विच वाज बीइंग अ कंट्री विच वाज अ प्लान्ड इकोनॉमी, अब तो प्लानिंग कमीशन रहा भी नहीं है, ठीक है, प्लान्ड इकोनॉमी, प्लानिंग कमीशन, रोल ऑफ द स्टेट, एंड देन subsequently liberalization, privatization, globalization policies and opening up of the economy, right? So what do we see,
we see that there has been spur of the regulatory bodies as well. So what are regulatory bodies? These are bodies which look after particular sector. So jaise RBI is a regulatory body of the banks. SEBI is a regulatory body of markets. DGCA, Director General of Civil Aviation, right? So it is a regulatory body of aviation sector, right? So there is this airlines which is having troubles these days, SpiceJet. तो उसमें आज भी एक द हिंदू में ही न्यूज़पेपर में आया है आर्टिकल, DGCA has directed something to SpiceJet Airlines to use some kind of planes. Okay, so basically policies, these kind of regulatory policies are concerned with the regulation of business, trade, safety measures, public utilities, and are performed by independent organizations which work on the behalf of the government. जैसे फूड सेक्टर को रेगुलेट करने के लिए FSSAI है हमारे यहाँ, ठीक है, सेफ्टी एंड स्टैंडर्ड अथॉरिटी ऑफ इंडिया, फूड सेफ्टी एंड, है ना. तो ऐसे ही LIC, RBI, SEBI, स्टेट इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड, ये सब क्या है, रेगुलेटरी बॉडीज है. और कैसे रेगुलेट करना है, दैट इफ दैट इज कमिंग फ्रॉम द पॉलिसी, दैट मीन्स वॉट, रेगुलेटरी पब्लिक पॉलिसी, इज दैट ओके. So these are not are known as regulatory policies. Fine, okay. No, PSU is not a regulatory body. Okay, it itself is a public sector utility, right? But there was a concern particularly related to National Highway Authority of India, because it is also a regulatory body and it also constructs the the highways, right? So somewhere gray area exists there, but otherwise RBI does not have a branches, SEBI does not have a branches, it doesn't tells people to trade with it, right? So is DGCA, they do not run a fleet of aeroplanes, right? You realize that? Yeah, so PSUs are not. Okay, so distributive policy, they are the policy mean for specific segments of society, especially jo needy ones hain. Jaise agar main baat karun jo ann yojana hai, theek hai, kendra sarkar ki jo covid mein chali, ya waise bhi jo bhi hamari national food security act ke through public distribution system se, theek hai, sasti sarkari galle ki dukaan hoti hai, fair price shop, वहां से अनाज मिलता है. आपको पता है गरीबी रेखा से नीचे रहने वाले और आसपास गरीबी रेखा के जो पात्र लोग हैं, एलिजिबल पीपल डू गेट, राइट? सो पब्लिक असिस्टेंस इज डन बाय देम, वेलफेयर प्रोग्राम्स आर रन बाय देम, एडल्ट एजुकेशन प्रोग्राम, फूड रिलीफ, कहीं पर बाढ़ आ गई, सोशल इंश्योरेंस, ठीक है, ज्यादा लोगों का, ठीक है, कहीं पर, या फिर वैक्सीनेशन कैंप्स, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, ये सब क्या है, ये क्या है, डिस्ट्रीब्यूटिव है, मतलब कुछ ना कुछ डिस्ट्रीब्यूशन करा जा रहा है. ज्यादातर ऐसी पॉलिसीज क्या होंगी कि आप देखने को मिलेगा कि उस स्ट्रेटा ऑफ सोसाइटी के लिए दैट डू नॉट हैव मच ऑफ दी मनी, ठीक है, रिसोर्सेज टू केटर टू देयर नीड्स, राइट? तो आप देखोगे प्रधानमंत्री आयुष्मान भारत जो योजना है, देर आर सर्टन क्लास ऑफ पीपल हु आर एलिजिबल फॉर दैट एंड पीपल हु आर वेल ऑफ आर नॉट एलिजिबल. So goes with National Food Security Act. अगर अलग अलग स्टेट में अलग अलग क्राइटेरिया बना रखा है, ठीक है, सो मेनली अगर देखा जाए उस एक्ट में भी है वैसे तो, ठीक है, कि अगर आपके पास चौपहिया वाहन है तो आपके पास राशन कार्ड रखने का आपको कोई अधिकार नहीं है, ठीक है. अगर आपके पास AC है और बाइक्स हैं, ट्रैक्टर है जिनके पास, वो सबको नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट के तहत यू डू नॉट हैव अ राइट टू हैव द subsidized grain that we get from the PDS shop. देखिए PDS shop कभी गए हो कभी? देखे नहीं? देखिए, ठीक है. So basically one of the function of district magistrate is also to look after all these things, right? So there is one post district supply officer. उसकी जिम्मेदारी होती है. Ultimately it is a responsibility of district magistrate to look into this. And गांव में और देहात के में इनके ऊपर बहुत लड़ाई, बवाल और शिकायतें आती रहती हैं कि सर हमें दिया नहीं, हमें 5 किलो देना चाहिए था, 4 ही दिया,
ठीक है, ऐसा कि बोल दिया कि इस बार आया नहीं है, ऐसा देखने को मिलता है। ठीक है, खैर, सो अब ये है डिस्ट्रीब्यूटिव पॉलिसी, यहां है रीडिस्ट्रीब्यूटिव पॉलिसी। दीज पॉलिसीज आर कंसर्न रीअरेंजमेंट ऑफ पॉलिसीज कंसर्न विद ब्रिंगिंग बेसिक सोशल एंड इकोनॉमिक चेंज। ठीक है, तो सर्टेन एसेट्स और बेनिफिट्स क्या होते हैं, कुछ लोगों को ज्यादा मिले हुए हैं, कुछ लोगों को नहीं मिले हुए हैं। ठीक है, तो ये डिस्ट्रीब्यूटिव और रीडिस्ट्रीब्यूटिव काफी सिमिलर ही है एक तरीके से। सो ये है कि जो सरप्लस किसी लोगों के पास है, ठीक है, उसको लेके और जिनके पास नहीं है वहां रीडिस्ट्रीब्यूट कर देना। ठीक है, तो इसको ऐसा समझ सकते हैं टैक्स कलेक्शन है, तो जो अमीर तबका है या वेल ऑफ तबका है उस पर टैक्स लगाया जाए और उससे जो इनकम हो वो रीडिस्ट्रीब्यूट कर दी जाए। ठीक, हाँ बिल्कुल, ओके। अब है कैपिटलाइजेशन पब्लिक पॉलिसी रिलेटेड टू फाइनेंशियल सब्सिडीज गिवन बाय द सेंटर टू स्टेट एंड लोकल गवर्नमेंट्स। सेंट्रल स्टेट में बिजनेस अंडरटेकिंग है, ठीक है, और बेसिकली जो कई तरीके का पैसा सेंटर से स्टेट्स के पास जा रहा है, ठीक है, और उस टाइप का अगर पैसा जा रहा है तो उससे रिलेटेड फाइनेंशियल अगर सब्सिडी दी जा रही है तो वो क्या है, कैपिटलाइजेशन। तो ये कंट्रीब्यूट इनडायरेक्टली करती है, इट इज बेसिकली इंफ्रास्ट्रक्चर एंड डेवलपमेंट पॉलिसीज फॉर गवर्नमेंट बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन टू कीप फंक्शनिंग प्रॉपरली। तो इसको ऐसे मान सकते हैं कि जैसे बहुत सारी स्कीम्स हैं, ठीक है, वो लागू कराई जाती हैं, तो लागू कराई जाती हैं वहां पर सेंट्रल गवर्नमेंट भी क्या कर रही है, दे रही है पैसा कि 90% to 10% कंट्रीब्यूशन करेगी आपकी स्टेट गवर्नमेंट, 90% कंट्रीब्यूशन करेगी किसी भी स्टेट में प्रोजेक्ट है अगर वहां पर केंद्र सरकार, ठीक है, ऐसा। कॉन्स्टिट्यूएंट पब्लिक पॉलिसी, कोई भी कॉन्स्टिट्यूटिंग न्यू इंस्टीट्यूशन मैकेनिज्म फॉर पब्लिक वेलफेयर, ठीक है, तो इसको एक और तरीका है, बाइफर्केट कर दिया और बांट दिया है कि कॉन्स्टिट्यूएंट कोई चीज नया शुरू करा जा रहा है, ठीक है, जैसे अगर कोई क्रांतिकारी परिवर्तन में कहूं तो डीबीटी था, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर, ठीक है, या कुछ भी नया सेक्टर खोला जाए या नई, जैसे इस बार के बजट में क्या था, मिनिस्ट्री कोऑपरेटिव मिनिस्ट्री, कोऑपरेटिव सेक्टर के लिए नई मिनिस्ट्री आई, तो उसके लिए अगर कोई पहली बार योजना आ रही है तो ऐसा, ठीक है, इंस्टीट्यूशन या मैकेनिज्म लाया जा रहा है, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर जैसे मैंने आपको बताया वो। टेक्निकल पॉलिसी अरेंजमेंट ऑफ प्रोसीजर रूल्स फ्रेमवर्क फॉर विच सिस्टम शैल प्रोवाइड फॉर एंड डिस्चार्ज एक्शन, ठीक है, तो कोई टेक्निकल पॉलिसी हो सकती है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की, फॉर एन एग्जाम्पल कोविड का, कोविड में कहां से और कितने किस टाइप के आरएनए वैक्सीन होगी या कोई और टाइप की वैक्सीन होगी, कहां से ली जाएगी, या किन किन प्राइवेट सेक्टर कंपनी को इजाजत होगी, सब तो नहीं बना पा रहे थे ना, ठीक है, आपको पता है, ठीक है, और सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया है या कोई भी कंपनी को दिया गया है, ठीक है, तो वो दिखाता है कि टेक्निकली कौन क्या कर सकता है। न्यूक्लियर पॉलिसी है, तो न्यूक्लियर पॉलिसी में कोई छोटी कंपनी तो आके हथियार बना नहीं सकती है या इवन न्यूक्लियर का एनरिचमेंट नहीं कर सकती अनलेस द टेक्नोलॉजिकली क्या है पॉलिसी में ये हो कि कौन कंपनियां इसमें पार्टिसिपेशन कर सकती है, ऐसा। तो बेसिकली व्हाट इज द इंपॉर्टेंस ऑफ पब्लिक पॉलिसी एंड इट्स स्टडीज, ठीक है, तो एज लिस्टेड वन कैन अंडरस्टैंड सिग्निफिकेंस बहुत ज्यादा है, ठीक है, कोई भी पब्लिक पॉलिसी किसी भी देश के लिए एक ऑक्सीजन की तरह काम करती है, राइट, व्हाई, बिकॉज इट इज अल्टीमेटली द इंस्टीट्यूशन एंड द पॉलिसीज विच आर रिस्पॉन्सिबल फॉर द गवर्नेंस आउटकम्स, डेवलपमेंट, इकोनॉमिक प्रोग्रेस, टेक्नोलॉजिकल प्रोग्रेस, सोशल सिक्योरिटी, पीस, लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन, राइट, सो बिकॉज गवर्नमेंट्स विल इज बीइंग डायरेक्टली रिफ्लेक्टेड ऑन द ग्राउंड बाय दीज पॉलिसीज, सो पब्लिक पॉलिसी इज वॉट द पब्लिक एडमिनिस्ट्रेटर्स डू, राइट, सो पॉलिसीज आर मेड एंड इफ पॉलिसीज आर नॉट गुड then definitely whatever your public administration may be that may not reflect into better outcomes, theek hai, jaise ki yadi
कोई भी ऐसी पॉलिसी गवर्नमेंट बना रही है जिससे कि समाज में क्या हो रहा है, जैसे मैं बता रहा हूं आपको, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की लिकर पॉलिसी है, स्टेट्स की अपनी लिकर पॉलिसी है अल्कोहल से रिलेटेड, ठीक है। अब अगर यहां पर बेसिकली लूप होल्स हैं या फिर यहां पर जो इंटेंशन है वो ये है ज्यादा से ज्यादा एक्साइज ले लो, रेवेन्यू कलेक्शन, फिर अगर ब्यूरोक्रेसी से ये कहा जाता है कि ऐसा है कि शराब बहुत पी जा रही है, यंग लोग बहुत शराब पी रहे हैं, तो इसमें आप क्या करिए, सख्त कानूनी कार्रवाई करिए। सो दैट इज नॉट फेयर बिकॉज प्रोलिफरेशन ऑफ लिकर इज सो मच, हाउ कैन यू देन चेक ईच एंड एवरी वन? इट शुड बी कंट्रोल्ड, राइट? इट शुड बी कंट्रोल, ईदर यू कंट्रोल इट बाय गिविंग लाइसेंस ऑन द कंडीशन दैट यू विल नॉट सेल टू एनीबडी हु इज लेस देन सर्टेन एज। हर स्टेट में अलग अलग हो सकती है शराब पीने की एज, ठीक है, और ये एक बहुत बड़ी क्या है, कंसर्न है। आई रेड अ आर्टिकल रिसेंटली, देयर इज वन स्टैटिस्टिशियन प्रोफेसर इन यूएस, निमाई एम मेहता, राइट, ही बेसिकली सेड दैट इन इंडिया द कंजम्पशन ऑफ लिकर हैज इंक्रीज्ड इन सच अ ह्यूज मैनर एंड इट इज सर्टेनली अ कॉल फॉर द डिजास्टर because governments have become blind when they and they are not looking in their public policy related to consumption of liquor and they have become blind and whatever prohibition has been in Bihar or Gujarat that is also a sham, particularly in Bihar because UP se idhar udhar se bahut sari sharab wahan pahunch jati hai aur uske iske social implication bahut bure hone wale hain. Ek to health problems hain, 12, 13, 14 साल के छोटे बच्चे और बच्चियां भी आर गोइंग टूवर्ड्स एल्कोहलिज्म। सो दैट प्रोफेसर हैड हिज व्यू अबाउट इट दैट गवर्नमेंट शुड मेक अ बेटर पॉलिसी एंड इट शुड बी कंट्रोल कंजम्पशन ऑफ एल्कोहल इन द सोसाइटी, राइट? ओके, सो पॉलिसीज कैन टेक अ कंट्री टू अ ग्रेट हाइट्स without a detailed policy no goals of country and government can ever be achieved. So it is all about matter of policy. We have our language policy, right? If we would have, though it is very contentious area and we have faced that in, we have seen that in certain parts of India, particularly the Tamil Nadu state has witnessed violent protest as well, and now and then in even in today's newspaper it was there that there are some kind of protest happening in Tamil Nadu because the Tamil Nadu government and certain section of the population believe that government is pushing for Hindi imposition. There was some order by the government that in central institutions there should be Hindi promotion. So they have taken it in that view. And so imagine Pakistan. The division of Pakistan happened because of their ill policy about language and culture of Bangladesh, right? 71 में युद्ध हो जाता है, बांग्लादेश अलग राज्य बन जाता, देश बन जाता है, right? Had it they learned something and it would have been all encompassing policy, they would be taking their country to greater height, but it has not happened, right? So this could reflect into the development of particular country very much. So when we say, okay, we have great countries in Western world, Norway, Sweden, Denmark, because they have such policies. And to pursue policies, you also need to have such kind of resources as well. We do not have certain resources, so we do not have those that good outcome policies. Okay, so without policy and planning, the state would become stagnant. Ye lag behind karegi world se. और इवॉल्व नहीं कर पाएगी, ग्लोबल सिनेरियो में अपने को देख नहीं पाएगी, राइट? सो इरिस्पेक्टिव ऑफ द पॉलिसीज देन आल्सो अ कंट्री कैन फेस सम डिफिकल्टीज। फॉर एन एग्जांपल, यस्टरडे, डे बिफोर यस्टरडे ओनली, या इन द न्यूज़पेपर इट वाज दैट इंडिया हैज स्कोर्ड 107 आउट ऑफ सम ऑड 121 और 120 कंट्रीज इन हंगर इंडेक्स, ठीक है?
हंगर इंडेक्स में भारत ने 107वां रैंक आया, जो कि बहुत ही खराब है, एंड वी आर ओनली बेटर ऑफ अफगानिस्तान. सो व्हाट इज हैपनिंग, बेसिकली वी आर एबल टू प्रोवाइड द फूड ग्रेन्स टू लार्जर पॉपुलेशन, बट व्हाट इज हैपनिंग ऑन द ग्राउंड इज दैट दोज ऑल फूड ग्रेन्स आर रिच इन कार्बोहाइड्रेट बट नॉट रिच इन प्रोटीन, एंड दैट इज बीइंग रिफ्लेक्टिंग इन मल न्यूट्रिशन इन सम माइक्रोन्यूट्रिएंट्स एंड प्रोटीन. And then we are witnessing that irrespective of the fact that larger population is being covered by the PDS, Public Distribution System, and National Food Security Act, still people are lacking behind in nutrition term, right? So many a times, if we do not have a better off policy or if we do not do a course correction, then we may see that we are not evolving, we are not changing, and we are not able to compete in the global scenario, right? And we have, you see, we have also changed our views about Atmanirbhar Bharat, right? We need to be self-dependent even in the defense production. So that is another reflection of a good policy maker. Somebody have thought over it and tried to, you know, save our precious money. So policy studies, kya hai? Bahut hi important hai. स्कॉलर्स, एडमिनिस्ट्रेटर, पॉलिटिशियंस, पॉलिटिकल साइंटिस्ट एनालाइज करते हैं इन डेप्थ में प्रोज एंड कॉन्स किसी भी पॉलिसी का, और चॉइसेस को इम्प्रूव करने, इम्प्लीमेंटेशन फॉर्मुलेशन में और फीडबैक मैकेनिज्म को भी बड़े ध्यान से दिया जाता है. ठीक है, तो अभी ये देखा जाए कि एक पॉलिसी बनाना अपने आप में बहुत ही डिफिकल्ट काम भी है, बिकॉज यू हैव टू डू सो मच ऑफ डिस्कशन डेलिब्रेशन, एंड यू हैव टू इन अ कंट्री लाइक इंडिया विच इज सो वास्ट एंड सो there is such a diversity, to have one policy in itself calling for the failure. So you need to have then decentralized approach as well, because you will see that policies which are made in Delhi, in particularly cabinet and the parliament, may not reflect the intricacies which are on the ground, right? And many a time policy failures happen because the administrators or the political scientists, academia's views are not taken, and the specialist and the higher up elite of the society take charge of the making the policy decisions, and it reflects into the poor policy outcomes. Right? So what do you think? क्या क्या होता होगा पॉलिसी बनाते समय, क्या सोचते होंगे? Any idea? बिल्कुल बिल्कुल. तो आपने जैसे बताया कि हम पुराने अपने फेलियर्स से क्या सीखते हैं, और ये भी कि उनसे आइडियाज भी लेते हैं और कंपैरेटिव एनालिसिस भी कर सकते हैं, है ना, कहीं और पॉलिसीज कैसी हैं, तो ये सब चीजें हैं. फिर हमारा डिलीवरी मैकेनिज्म क्या होगा, चैनल कौन सा यूज करेंगे, ठीक है, क्या बैंकिंग में चैनल यूज करेंगे तो क्या प्राइवेट सेक्टर को भी इन्वॉल्व करेंगे, ऐसा बहुत सारी चीजें होती है. टेक्नोलॉजी पे कितना ध्यान देंगे, क्या पूरी तरह टेक्नोलॉजी पे जाएंगे, जैसे कोविड है, इनिशियली कोविड-19 की जो वो है, वो तो वैक्सीनेशन, वो तो 100% बेस्ड आपकी लिंक कर दी थी आधार, कोविन प्लेटफॉर्म, है ना. तो अभी बहुत सारा ऐसा भी तबका है जिसके पास कुछ भी नहीं है, फिर उसको क्या करोगे, है ना. तो ऐसी भी चीजें हैं. जैसे एक एग्जांपल मैं बताता हूं आपको, इन लास्ट ऑफ द यूनिवर्सिटी वेयर आई वाज वर्किंग, सो देयर वर अफ्रीकन स्टूडेंट्स, एंड उस समय तो कोविन प्लेटफॉर्म पे ये था नहीं कि विदेशियों को भी लगाने को वैक्सीन दी जाएगी, तो वहां से, और क्योंकि सारी यूनिवर्सिटी में लग गई थी, उन बच्चों को नहीं लगी थी, एंड दे वर नॉट गोइंग एनी टाइम सूनर टू बैक टू देयर कंट्री, सो देयर वाज अ रिक्वेस्ट टू द स्टेट गवर्नमेंट हेल्थ डिपार्टमेंट, एंड फ्रॉम देयर टू सेंट्रल डिपार्टमेंट, देयर वाज सम sort of arrangement done for those kids, right? Okay. So models of policy making and their critic, ठीक है? तो अभी हमने what we have seen public policy, why they are important, what are their features, we have discussed this, a bit of background
and what is happening around us, right? In our country, what kind of policy scenario is there? We have seen this, right? As we will move next to next slides, there is in your chapter, there is this topic, policy models, right? Models of policy making and their critics. So policy can be made by choosing any of the models, right? There are many of them. We are going to study about Charles Lindblom's, right, in decision making approach, the idea of incrementalism. ठीक है, increment थोड़ा थोड़ा करके जो होता है, ठीक है. And then there are critic also. इसका critic भी, critic मतलब हर policy में क्या है उसका एक negative चीज है. So ये आपके syllabus का part है. And then इसके बाद बहुत हमें कई सारी models discuss करने हैं. उसके बाद policy making cycle कैसे बनाई जाती है, implementation stage, feedback कैसे होता है, वो सब, ठीक है. तो चलो, so there is this incrementalism. So increment क्या होता है? Increment होता है बढ़त, ठीक है. Integration आपने जानते होंगे, अगर आप maths वैथ्स रहा है, एक चीज होती है integration, छोटे function को बड़ा कर देना, integration, चीजों को जोड़ देना, ठीक है. If a big decision is taken, all of a sudden it might be opposed and people would find it hard to adjust. तो इसका कोई उदाहरण बता सकते हो? अगर मैं इंडिया के पॉलिसी सिनेरियो में बताऊं, इसका कोई उदाहरण बता सकते हो? गुड. और फार्म लॉज, ठीक है. फार्म लॉज में आपने देखा कि देयर वाज अ प्रोटेस्ट, राइट, ओके. सो ऑल ऑफ अ सडन इफ सम चेंज इज हैपनिंग, पीपल विल डेफिनेटली अपोज इट बिकॉज देयर वे ऑफ लाइफ, the things which in which they are very comfortable do change a lot, right? So he, this Lindblom, he calls it as a, in as his paper ka title likha hai, the art of muddling through. Muddling through kya hota hai? Muddling through hota hai jab aap bas kisi tarah nikal jate hain, theek hai, muddle through, jaise bheed mein ja rahe hain, so you muddle through the crowd, right? So instead of rationalism, the approach of incrementalism is best way since public policy is mostly a continuation. So इन्होंने ये कहा कि पिछले जो वर्जन है आप उसमें 10% 15% क्या कर लो, तब्दीली कर लो. एकदम से कुछ भी चीज लाने से अच्छा नहीं होता. So उन्होंने एक रिसर्च पेपर लिखा, वहां से एक आइडिया आया कि बेटर वर्जन पुराने वाले से कर लो. Little little changes are required since the base is the same. So उनका ये मानना था कि you need to do incremental changes to make a policy better, right? And if you do small changes, the policy would be better eventually. ठीक है? So the idea ये है कि the idea of this approach was basically acceptance by public, legitimacy, and is of short term perspective. तो basically ये है कि भाई एक तो जो आपका, let us suppose अभी मैं ये कहने लगूं कि भाई अब से जितना भी PDS grains हैं, it will be sent by drones. Possible है? No. ठीक है? And drones would, drone से क्या फायदा होगा? कोई leakage नहीं होगा, क्योंकि drones हर drone map पे आ जाएगा, कहां गया, किसके घर पे उतार के आया. और जिसका भी घर पे जाएगा वो फेशियल रिकॉग्निशन से क्या लेगा, फोटो लेगा, दैट वुड बी मैश विद द UIDAI एंड पता चल जाएगा आयरिस लेके कि द पर्सन हु हैज रिसीव्ड इज द सेम पर्सन हु आल्सो होल्ड्स द आधार कार्ड और नॉट. बट दैट वुड नॉट बी एक्सेप्टेबल फॉर मेनी पीपल, राइट? नहीं, क्योंकि एक तो प्रैक्टिकली नहीं पॉसिबल है, ठीक है. और पीडीएस शॉप वाले क्या कहेंगे, लाखों दुकानें हैं, उनका रोजगार चला जाएगा, ठीक है. लाखों लाखों दुकानें हैं पीडीएस वालों की, वो चला जाएगा, बीच के मिडलमैन चले जाएंगे, ठीक है. तो लोग उसमें भी हड़ताल करेंगे. जैसे एक फार्म लॉज में भी ये हुआ कि मिडलमैन जो थे उनका काफी नुकसान हो रहा था, बिकॉज प्राइवेट सेक्टर वॉज कमिंग एंड प्राइवेट सेक्टर वुड हैव इन्वेस्टेड इन द प्रोक्यूरमेंट ऑल्सो एंड ओवर देयर जो आड़ती सिस्टम है उनका नुकसान होता. तो ये भी एक था कि ये फार्मर्स नहीं, एक्चुअली बिग फार्मर्स का खेल है सारा अपोज करने का, और ऐसा उसमें था भी काफी हद तक, ठीक है. लेजिटिमेसी नहीं होगी. लेजिटिमेसी क्या होती है कि किसी भी चीज में जब लोग एक्सेप्ट करने को तैयार होते हैं बिकॉज समथिंग हैज बीन बाय प्रॉपर चैनल बाय कीपिंग द होल पर्सपेक्टिव इन द पिक्चर, ठीक है. लेजिटिमेसी लोगों की आंखों में होती है किसी भी एक्शन की. फॉर एन एग्जाम्पल, यू विल बी डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट, पीपल विल लिसन टू यू,
But the next day you are being transferred and you have been transferred to some other district. Now, if you give order, nobody will listen to you because you are not now legitimately placed over there. Fine. Okay. तो ये शॉर्ट पर्सपेक्टिव में देखी जाती है पॉलिसी मेकिंग प्रोसेस इज डिसजॉइंटेड इंक्रीमेंटलिज्म. ठीक है, अब देखो ये क्या है, इंक्रीमेंटलिज्म है. ठीक है, धीरे धीरे बढ़ रहा है पर डिसजॉइंटेड भी है कई बार. ठीक है, ये देखने को मिला है डिसजॉइंटेड कैसे, कि जो पहला है उससे थोड़ा तब्दील हो गया है. कई बार पहली पॉलिसी फेलियर हो जाती है तो क्या आप करोगे, है ना. हाँ, डिसजॉइंटेड मतलब जो ज्वाइंट नहीं है. ठीक है, कई बार पिछली पॉलिसी से बहुत ही अलग भी हो सकता है. ठीक है, तो इंक्रीमेंटलिज्म पैराडाइम पोजेस अ कंजर्वेटिव पैराडाइम इन पब्लिक पॉलिसी. ये कंजर्वेटिव पैराडाइम दिखाता है. ठीक है, कंजर्वेटिव पैराडाइम का मतलब है जो इनोवेशन की तरफ ना जा रहे हो. ठीक है, जो इनोवेशन की तरफ ना जा रहे हो, जो कि प्ले इट सेफ करें, जैसा ब्यूरोक्रेसी करना चाहती है. व्हाट इज द inherent character of bureaucracy. Bureaucracy doesn't want to change. It is a status quo type of organization. Status quo is matlab jaisa hai waisa chalne do. So whenever you will see any change being imposed on bureaucracy, there is always equal opposition. Log change nahi hona chahte hain. Abhi dekho, agar technology ka kya karna padta hai, lagani padti hai, to bahut sare log kehte hain, are yaar ye hame course seekhna padega, hame laptop chalana seekhna padega, how do we do, it's all वेरी कंबर्सन. फिर जैसे आरटीआई जब आया तो लोगों को बहुत परेशानी हुई, लोग वो देना ही नहीं चाहते थे इंफॉर्मेशन. ठीक है, फिर धीरे धीरे उसको सीप इन हुआ, सोशल चेंज आया. ठीक है, लोगों में अवेयरनेस बढ़ी तो अब आरटीआई एक कॉमन प्रोसेस हो गया है. ठीक है, बशर्ते उस पे भी क्या है, उसमें भी बहुत सारी कंपनी दिक्कतें हैं. ठीक है, न्यू पॉलिसीज आर बीइंग सीन एज वेरिएशन ऑफ द पास्ट. ये भी है इसमें जो हम बात ही कर रही है कि पिछली पॉलिसीज का वेरिएशंस ही करते गए हैं. ठीक है, कोई भी पॉलिसीज, कोविड 19 ही देख लो तो हमने बहुत कुछ सीखा कि कैसे पोलियो में हमने लोगों को ड्रॉप्स दी थी. ठीक है, या फिर नेसेसरी जो बच्चों में इनोक्यूलेशन करते हैं, बच्चों को इंजेक्शन लगाए जाते हैं, उससे हमने सीखा. जो भी हमारी प्रोसेस थी उसको मैं चेंज किया. ठीक है, या फिर अगर हम कोई भी देखे ट्रैफिक में, मोटर व्हीकल एक्ट में कुछ चेंज करते हैं हम. ठीक है, तो यही होता है कि पहले जो पॉलिसी चल रही थी उससे थोड़ा सा चेंज कर दो. ठीक है, कॉस्ट ऑफ संक, कॉन्सेप्ट ऑफ संक कॉस्ट है. संक कॉस्ट का क्या मतलब है, संक कॉस्ट का मतलब है पॉलिटिशियंस आर वेरी हैप्पी इफ द पॉलिसी इज लाइक दिस. व्हाई, बिकॉज इमेजिन देयर इज दिस डिलीवरी ऑफ एनी गुड, पब्लिक गुड व्हिच इज बीइंग डन बाय अ एस्टैब्लिश्ड प्रोसीजर. And there is infrastructural investment, there is social investment into it, there is political investment. ठीक है, जैसे हो सकता है, एक example देता हूं मैं आपको, खाद, गांव में खाद होती है, fertilizers, उसकी अगर सरकारी कोई भंडारण की व्यवस्था होती है. ठीक है, वहां पर let us suppose लोगों को license मिलता है वो बेचने के लिए, तो उसमें फिर नेता जो पॉलिटिशियंस होते हैं उनका भी थोड़ा बहुत से होता है कि भाई इसको दे दो, उसको वो दे दो, फेवरेबल कंडीशंस हो जाती हैं. ठीक है, अभी लेट अस सपोज ये, अब इसके लिए खाद के गोडाउन हैं और जहां से फर्टिलाइजर्स कंपनी से वॉट एवर इज कमिंग वो एक ट्रांसपोर्टेशन डिसाइडेड है. ठीक है, और उसी तरह सरकार के किसी भी डिपार्टमेंट के पास उतने ट्रक्स भी हैं. लेट अस सपोज नाउ ये आपका संक इन कॉस्ट हो गया, मतलब ये कॉस्ट आपने पहले से ही कर दिया है. ठीक है, अब अगर टोटली डिफरेंट कर दें इसे, ठीक है, कि हम किसी और मैकेनिज्म से खाद की डिलीवरी करेंगे, तो ये जो आपने गोडाउन बनाए थे ये तो बेकार हो जाएंगे. ठीक है, कि इंडिविजुअल को देंगे, कोई खाद के गोडाउन अब गांव में जाएगा ही नहीं, तो इनका क्या होगा, तो इसका मतलब टोटल फेलियर है. यहाँ पे जो काम करने वाले लोग होंगे वो भी क्या कहेंगे, दे वुड बी अप इन द आर्म्स कि हमारी तो नौकरी चली गई. ठीक है, ऐसा मत करो प्लीज, राइट. सो व्हाट इज हैपनिंग, द इंक्रीमेंटल टाइप ऑफ पॉलिसी आल्सो हेल्प्स इन रिडीमिंग अ संक कॉस्ट. सो फॉर पॉलिटिशियन इट इज गुड, इससे कोई नाराज नहीं हो रहा.
ठीक है, अगर इसमें मैं 10% चेंज कर दूं या 15% चेंज कर दूं पॉलिसी में, कि थोड़ा बहुत कि 15% ऐसा होगा कि अब इंडिविजुअल भी ले सकेंगे खाद, और गांव के ही भंडारण से नहीं लेना, डायरेक्टली फैक्ट्री से ले लो, तो शायद बहुत कम लोगों को दिक्कत होगी। ठीक है, अगली बार ये 25 करा जा सकता है 10 साल बाद, फिर 35 करा जा सकता है, 40, 50, 60 ऐसे करके। ठीक है, तो पॉलिटिशियंस के लिए इसमें कोई दिक्कत नहीं होती। ठीक है, मोर पॉलिटिकली एक्सपीडियंट है, पॉलिटिकली ज्यादा क्या है, इजी है ये अप्लाई करना, इंक्रीमेंटल पॉलिसी। कोई भी पॉलिसी बहुत अच्छी बन सकती है, पर जरूरी नहीं है वो सफल भी हो। उसका रीजन क्या होता है, बिकॉज समटाइम्स सोसाइटी इज नॉट रेडी टू एक्सेप्ट इट, राइट। अब जैसे मैं एक बात कहूं, यू नो इंडिया हैज अ प्रॉब्लम ऑफ कास्ट सिस्टम, सो टू रिमूव द कास्ट सिस्टम इट्स वेरी गुड कि हम क्या करें, कंपल्सरी अगर हम इंटरकास्ट मैरिज कराने लगे, पॉलिसी बना दे, तो लोग मानने को तैयार हो जाएंगे? बहुत सारे लोग कहेंगे नो इट इज नॉट एक्सेप्टेबल, इट इज अगेंस्ट आवर बेसिक राइट, बिकॉज द कास्ट इज एम्बेडेड सो मच। तो इंक्रीमेंटली कुछ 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 करा जा सकता है, जैसे सर्टेन स्टेट गवर्नमेंट्स क्या करती है, इंटरकास्ट मैरिज करने वाले कपल्स को, स्पेशली जो शेड्यूल कास्ट या शेड्यूल ट्राइब्स में मैरिज कर रहे हैं, उनको क्या करती है, पैसे देती है, ठीक है, एक अमाउंट देती है, तो उसके इंकरेजमेंट है। ये बात समझ में आई? पर जरूरी नहीं है बहुत अच्छी पॉलिसी सफल भी हो। जैसे अगर आप देखें द पॉलिसी विच इज अबाउट द स्वच्छ भारत अभियान, जैसे ठीक है, ओपन डेफिकेशन फ्री विलेजेस, दैट हैज ट्रेवल्ड फ्रॉम लास्ट सो मेनी इयर्स एंड स्टिल नॉट 100%। वॉट एवर पीपल मे से, लाइक देखो अभी, लाइक आई यूज टू वर्क इन तहसील, वॉट आई हैव सीन, यार नो विलेजेस 100% डेफिकेशन फ्री विलेजेस। वो सर्टिफिकेट प्रधान को दे दिया जाता है, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के पास आ जाता है कि आपका जिला 100% हो गया, पर वैसा होता नहीं है। मैंने खुद देखा है कि लोगों ने अपना अनाज रख दिया है उन टॉयलेट्स में, ठीक है, और किसी किसी ने परचून की दुकान लगा दी है उन्हीं टॉयलेट्स में, एंड पीपल आर नॉट गोइंग बिकॉज द सोशल चेंज हैज नॉट हैपेंड इवन इफ द गुड पॉलिसी वॉज देयर, राइट। तो देखो ये है बेसिकली एक आइडिया कि इंक्रीमेंटल पॉलिसीज कैसी होती हैं, ठीक है। इंक्रीमेंटल पॉलिसीज ये किसी लेवल से है, बैंकिंग से संबंधित है कुछ, सॉरी ट्रांसपोर्टेशन से है, तो शेड्यूलिंग और ब्रांडिंग चेंज करी, एडिशनल बसेस लगा दी, ठीक है, और बसेस की स्पेशलाइज्ड लाइन लेन का वो हो गया, 18 नई बसेस आ गई, फिर और कुछ राइड ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी करी, तो ये क्या हो गया, एक तरीके से लेवल ऑफ सर्विस इंक्रीज कर लिया, पर 1, 2, 3, 4, 5, 6 स्टेजेस में किया। सो दिस इज एन एग्जांपल ऑफ इंक्रीमेंटलिज्म इन पॉलिसी, राइट। अनदर एग्जांपल ऑफ इंक्रीमेंटलिज्म ये है, ये आपकी एक बुक है पब्लिक पॉलिसी पे, राइट, उससे लिया है मैंने ये। तो बेसिकली देखा जाए तो यहां पर क्या हो रहा है, ये एक बेस है, आपने एलोकेशंस को क्या किया है, कभी कोई भी पॉलिसी एलोकेशंस हो सकता है या कोई भी मैकेनिज्म हो सकता है, और भी कभी बढ़ाई है कभी घटाई है, तो इस बेस से नीचे नहीं लेके गए हैं, ठीक है। तो इंक्रीमेंटलिज्म है, जरूरी नहीं है कोई चीज इंक्रीमेंट का मतलब है कि कुछ बढ़े ही, उसमें घटाव भी हो सकता है। तो चेंजेस जो है वो बहुत रेवोल्यूशनरी नहीं है, वो क्या है, एक सर्टन डिग्री ऑफ चेंजेस है जिससे कि लोग एक्सेप्टेबिलिटी बढ़ी रहे। तो ये है आपकी इंक्रीमेंटल टाइप ऑफ पॉलिसी। ज्यादातर पॉलिसीज ऐसी ही होती हैं, ठीक है, कुछ पॉलिसी बहुत ही रेडिकलाइज्ड भी हो सकती हैं, ठीक है, और आउट ऑफ द बॉक्स भी हो सकती है। जैसे मैं बात करूं, जैसे लॉकडाउन पॉलिसी थी भारत की, इनिशियली केवल 500 लोगों को देश में कोविड था, जिस समय मार्च 2020 में वो पैन इंडिया जो आपका लॉकडाउन लगा, वो बहुत ही ज्यादा दुनिया भर में जितने भी लॉकडाउन थे उसमें सबसे ज्यादा जिसे हम कहेंगे हार्ड लॉकडाउन था, ठीक है। एक स्टडी मैं देख रहा था, उसमें 67 या 68 ऐसे करके उसको स्कोर दिया गया था, वो उसकी वजह से नेगेटिव कॉन्सिक्वेंसेस भी हुए। इमेजिन करो अंडमान निकोबार में कोई भी एक भी क्या है पेशेंट नहीं है, पर वहां भी लॉकडाउन लग गया। नॉर्थ ईस्ट में उस समय कोई पेशेंट नहीं थे, लॉकडाउन लग गया, और बेफालतू में उनकी भी क्या हुआ, जो इकोनॉमिक कंडीशंस थी वो, इकोनॉमिक ट्रांजेक्शंस थे वो रुक गए, ठीक है। तो जरूरी नहीं है कि पब्लिक पॉलिसी हमेशा ही अच्छी हो। सेम
जो डिमोनिटाइजेशन था, ठीक है, डिमोनिटाइजेशन अभी सुप्रीम कोर्ट ने कहा है, इसमें हम जाके देखेंगे कि भैया आपने जो सोचा था डिमोनिटाइजेशन से क्या वो पूरा हुआ। तो ऐसे जो नी जर्क रिएक्शन बोल सकते हैं या फिर एकदम से शॉक देने वाली पॉलिसीज हैं, दे मे नॉट बी वेरी गुड। ठीक है, अभी अगर हम क्रिटिसिज्म देखें, इसका क्रिटिसिज्म क्या है, अब क्रिटिसिज्म पर देखें हम कि इंक्रीमेंटलिज्म का क्रिटिसिज्म क्या है। ठीक है, वो ये है, द मोस्ट जनरल क्रिटिसिज्म जो लिंडब्लॉम है उसके वर्क का ये है कि इन्होंने जनरलाइजेशन कर दिया, स्वीपिंग जनरलाइजेशन कर दिया, बट हैज नॉट सपोर्टेड देम एडिक्वेटली विद एम्पेरिकल एविडेंस। ठीक है, कोई अपनी पॉलिसी में जो इन्होंने कहा, एक वो पेपर लिखा था इन्होंने, ठीक है, जो मैंने बताया था, द मडलिंग थ्रू, द आर्ट ऑफ मडलिंग थ्रू रिसर्च पेपर बताया था ना अभी। ठीक है, अब इन्होंने उसके आधार पर जो इनकी पॉलिसी थी, जो इन्होंने अपनी एक नीति रखी, उसमें यह है कि इन्होंने बहुत ज्यादा नहीं पढ़ा, ठीक है, और डेटा कलेक्शन भी बहुत ज्यादा नहीं पढ़ा। ठीक है, एम्पेरिकल एविडेंस नहीं है, डेटा कलेक्शन नहीं किया, साइंटिफिक रूप से डेटा कलेक्ट करके कुछ नहीं किया, ज्यादा नहीं किया। ठीक है, तो एक तो ये है, अभी तुम्हें ये याद रखनी है, व्हाट आर द क्रिटिसिज्म ऑफ वेरियस पॉलिसी, लेट अस सपोज आ गया, तो इनका याद रखना है कि इन्होंने एम्पेरिकल एविडेंस कम ड्रॉ किए और जनरलाइज कर दिया, स्वीपिंग जनरलाइजेशन, कि ऐसा होता है एक सेक्टर में हो गया तो दूसरे में भी होगा, जरूरी नहीं है हो। ठीक है, एक कंट्री में कोई पॉलिसी बहुत अच्छी हो सकती है, पर हो सकता है दूसरी कंट्री में वो ना एक्सेप्ट हो। जैसे भाई, जैसे मैं बताता हूं आपको, जब मैकडोनल्ड्स इंडिया आया था तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने पहले ही लिख दिया कि अपने दुकानों के अंदर कि नो बीफ इज सर्व्ड हियर, बिकॉज बीफ मे बी वेरी एक्सेप्टेबल थिंग इन रशिया और यूरोपियन कंट्री और यूएसए, बट इट इज नॉट एक्सेप्टेबल थिंग इन इंडिया, राइट। सो इसी तरह इन्होंने ज्यादा एम्पेरिकल एविडेंस नहीं लिया। ड्रॉर ने कहा दिस मॉडल इज प्रोफाउंडली कंजर्वेटिव और ये वहां पर सुटेबल ज्यादा है, वे पॉलिसी डीम टू बी वर्किंग सेटिस्फैक्ट्री लेवल से चल रही हो, मतलब सब चीजें सेटिस्फैक्ट्री लेवल से चल रही है, कंजर्वेटिव माइंड सेट से बनाया गया कि धीरे धीरे ही चेंज करो, तेजी से चेंज मत करो। अगर हम देखें इंडिया में भी पॉलिसी फेलियर्स या हुए हैं, या हम देखें भारत में हमेशा इंक्रीमेंटलिज्म भी अच्छा नहीं है, भारत में हम काफी देर से अपनी इकोनॉमी को एलपीजी रिफॉर्म्स ला पाए एज कंपेयर टू सम अदर साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज और फॉर दैट मैटर चाइना। हैड वी हैड द चॉइस बीन डन अर्लियर, मे बी वी वुड हैव मूव टू मोर प्रॉस्पर इकोनॉमी इन टर्म्स ऑफ पर कैपिटा इनकम ऑल्सो। ठीक है, कहा जाता है काफी देर से 90s 80s में शुरू हुआ, मिड 80s में, फिर 1991-2 में लिबरलाइजेशन आया, वो भी इम्पोज्ड था IMF के द्वारा, तब आया। ठीक है, प्रॉब्लम्स आर क्वाइट स्टेबल ओवर टाइम वेयर देयर इज अवेलेबिलिटी ऑफ रिसोर्सेज। तो ये ऐसी ही जगह पे लागू हो सकती है जहां प्रॉब्लम बहुत ज्यादा ऊपर नीचे नहीं होती है, अवेलेबल रिसोर्सेज है, एडिक्वेट रिसोर्सेज है, प्रॉब्लम्स भी एक तरह के ही है, बहुत डायनेमिक प्रॉब्लम नहीं है। वहां पर आप क्या करो, 15-20% हर साल क्या करते रहो, या 5 साल में 4 साल में यू चेंज इट एंड दैट द एरिया, दिस काइंड ऑफ एरिया आर ओके फॉर इट, राइट। सो इट इज नॉट इन न्यू सिचुएशन, नॉट इन सिचुएशन वेयर देर इज सोशल अपहीवल और वेयर देर इज मोर चैलेंजिंग एस्पेक्ट्स। ठीक है, फिर ड्रॉन ने यह भी ऑब्जर्व किया दैट इंक्रीमेंटलिज्म जस्टिफाई स्टेटस को, स्टेटस को बनाए रखना चाहता है और फंडामेंटल चेंज नहीं रहना चाहता है सोसाइटी में। अभी जैसे मैंने बताया कि एक इंटरकास्ट मैरिज है, ठीक है, तो इंटरकास्ट मैरिज अभी हम 75 इयर्स में आ गए हैं, ठीक है, और हमारे संविधान को भी लागू हुए इतना ही समय लगभग हो गया है, ठीक है, सो बट वी सी द कास्ट डिस्क्रिमिनेशन इज स्टिल देयर बिकॉज इट वॉज थॉट कि धीरे धीरे खत्म हो जाएगा पॉलिसीज। ठीक है, अगर इसको और तरीके से लगाया जाता, जो डॉक्टर अंबेडकर के व्यूज थे कि जब तक रोटी और बेटी का संबंध नहीं होगा तब तक ये कास्ट नहीं जा सकती, या आप वर्ण व्यवस्था को ही खत्म करो, उनकी एक डिबेट है गांधी जी के साथ, ठीक है, आप इस वर्ण व्यवस्था को ही खत्म करो तभी क्या हो सकता है, दिस कास्ट सिस्टम कैन डाई। ठीक है, तो हमने उस समय बहुत फंडामेंटल चेंज नहीं करा, हाँ आर्टिकल 15 ले आए, ठीक है, शेड्यूल कास्ट एंड शेड्यूल ट्राइब एट्रोसिटी एक्ट ले आए, बट on the level of society it has not proved to be very good, there are changes but there are more same status quoist mindset also that is existing among people, right, okay, it reinforces the
प्रो इनर्शिया एंड एंटी इनोवेशन फोर्सेस इन द सोसाइटी। तो ये क्या करती है, उन्हीं सोसाइटीज की जो सेक्शंस हैं उनके ही जो व्यूज हैं उनको इम्पोज करती हैं, क्योंकि कोई भी सेक्शन ऑफ सोसाइटी है, जैसे इंडिया में ही क्या है, ठीक है, इक्वालिटी अभी नहीं आई है बहुत सारी चीजों में, तो जो ट्रेडिशनली पावरफुल सोसाइटीज हैं उन्हीं को ये क्या करती है, और पावर देती है, राइट। इंडिया में भी देखो, अगर मैं भी बात भी करूं थोड़े थोड़े चेंज वाली, तो जो आजादी के समय जो जिन लोग जो इलीट थे, आज वो ही इलीट हैं, ठीक है। हाँ, चेंज हुआ है, मिडिल क्लास बनी है, पर पावर अभी भी उन्हीं के पास है, वो सीप डाउन नहीं हुई है, ठीक है। इट गिव्स वे टू स्टेप दैट एंटर क्वाइटली। कई बार ऐसा भी होता है कि शुरू में ये सोचे ही नहीं गए थे स्टेप्स, और वो धीरे से उसमें आ जाते हैं, ठीक है। तो धीरे धीरे आप वो चीजें लगा देते हैं जो इनिशियली पॉलिसी में सोचा गया था उससे भी अलग हैं, पर धीरे धीरे वो आ जाती हैं, क्वाइटली सीप इन हो जाती हैं, पता ही नहीं चलता लोगों को। और अगर आपने वो एक साथ लगाई होती तो पीपल वुड हैव रिएक्टेड, बट नाउ पीपल नेवर केम टू नो। 5% करा, 6% करा, और धीरे धीरे आपने पूरा स्ट्रक्चर ही चेंज कर दिया, राइट। धीरे धीरे जैसे भारत में ओपनिंग ऑफ एलपीजी रिफॉर्म्स हुआ तो लोगों प्राइवेटाइजेशन शुरू हुआ, अभी बहुत सारी चीजों का प्राइवेटाइजेशन हो रहा है, यहां तक कि देयर इज ऑल्सो पॉसिबिलिटी द गवर्नमेंट इज थिंकिंग ऑन दिस, देयर आर सम रंबलिंग्स इन द गवर्नमेंट थिंक टैंक्स दैट रेलवेज, वो तो हो ही रहा है, अग्निपथ स्कीम इन सिविल सर्विसेज, यार इट मे बी राइट कि यू कम एंड यू डायरेक्टली गेट थ्रू द एग्जाम एंड यू आर पोस्टेड एट बीडीओ लेवल और सम तहसील लेवल एंड यू वर्क फॉर 5 years एंड देन यू गो, राइट। इट मे बी पॉसिबल, सो देर आर रंबलिंग, देर आर सम डिस्कशंस, ओके, नॉट नाउ, इट विल टेक बिग, आई मीन इट विल टेक substantial amount of time to bring like that, but it may be right, okay, fine, okay, so this is all we have for today, right.